Good evening, students. Welcome to First in Class. Today we are going to discuss Chapter 4, that is Agriculture. So this is the second class for Agriculture. So let's take a quick look at what we have learned in the previous class. Okay. So in the previous class, we have learned about what is agriculture. So it is a art of growing crops. Okay. Produce food. And most of the people in India do this work like agriculture. More than 2/3 of people do agriculture for their living. Okay, then we talked about types of farming. There are three types of farming which is mainly done. Okay, what are those? Can anyone tell me? In the previous class we have discussed. First one is intensive, sorry, not intensive. First one was primitive, second was intensive. So first one was primitive, subsistence farming, second one was intensive subsistence farming, and the last one was commercial farming. Okay, so these are the three types of farming which we have discussed in the previous class. Can anyone tell me the definition of these three? Anyone? Yes, anyone? What is a primitive intensive subsistence farming? Yes, Rajesh? Okay, let me tell it again. See, primitive means old. So people who are in live in tribal areas, okay, they are nomad kind of people. What they do is they clear a patch of land in the forest and grow some crops there. And when crops are grown, after 2 to 3 times, the soil loses its fertility. This land loses its fertility. So what they do is they move towards some other patch of land and burn this land. So first of all, they slash all the forest, do the agriculture work, and then when the soil loses its fertility, they burn it and move to the next patch of land. Okay. In this, old tools were used like sticks, hoes. Okay, primitive tools are used. Fine. So then this kind of farming is generally done by the nomad people or tribal people who lives in the forest. Second one is the intensive subsistence farming. This is like a very intense farming. Means there is a small piece of land and the production have to be very high. Okay, means ek chota se land pe bahut zyada jab pressure hota hai, kyunki he needs to sell also as well as to fulfill his need. So in that case, what he does, the farmer does that, one second, yeah, they use HYV seeds, different types of chemicals, fertilizers. These are used to produce the, to increase the productivity. Okay, because the land is very small, plus intense labor means multiple labors are required, because people from the houses, or they do it for themselves, they have to sell the food crop also as well as they have to use this. This is why this happens, because I had given one example. Maine ek example diya tha jisme I had told ki ek bada sa land hota hai, and right to inheritance means jo father se bachcho ko property jab move hoti hai to kya hota hai. Maan lo ki koi ek father hai, uske do bacche hain, again fir uske do bacche hain, to पीस ऑफ लैंड तो एक ही है. नाउ इट इज डिवाइडेड फर्स्टली इनटू टू पार्ट्स, देन फोर पार्ट्स. सिमिलरली जो पीस ऑफ लैंड है वो छोटा होता जाता है. सो दिस काइंड ऑफ लैंड, इसमें क्या होता है, बहुत ज्यादा प्रेशर होता है. फॉर दैट टू इंक्रीज द फर्टिलिटी, इंक्रीज द प्रोड्यूस, मोर एंड मोर केमिकल एंड फर्टिलाइजर्स आर यूज. ठीक है. थर्ड वन वॉज कमर्शियल फार्मिंग. कमर्शियल फार्मिंग बेसिकली कमर्शियल पर्पज के लिए यूज किया जाता है, फॉर फैक्ट्रीज, फॉर इंडस्ट्रीज. ये जनरली जो है सिर्फ कमर्शियल, कमर्शियलाइजेशन मीन्स ये बड़े पीस ऑफ लैंड में होता है, बहुत बड़े बड़े लैंड में होता है, और सिर्फ जो जो भी प्रोडक्शन होता है मोस्टली दे आर सोल्ड. ठीक है. इसमें बड़े बड़े एच वाई वी सीड्स, हाईटेक मशीन का यूज किया जाता है, एटसेट्रा. ठीक है. देन वी हैड टॉक्ड अबाउट द डिफरेंट टाइप्स ऑफ पैटर्न, क्रॉपिंग पैटर्न एंड डिफरेंट क्रॉप, जिसमें हमने राबी राबी क्रॉप्स, खरीफ क्रॉप्स एंड जायद क्रॉप्स. थ्री टाइप्स ऑफ क्रॉप्स आर देयर. ओके, तीन अलग अलग क्रॉप्स है जिसके बारे में हमने डिस्कस किया था. दैट रबी क्रॉप्स आर सोन इन अक्टूबर टू दिसंबर
और इसको फिर अप्रैल और जून में, इसकी अक्टूबर टू दिसंबर में इसको सो किया जाता है, और इसकी कटाई कब होती है, अप्रैल टू जून के बीच में, ठीक है। सिमिलरली क्रॉप्स का, क्रॉप की अगर हम बात करें, इसमें पैडी, ज्वार, बाजरा, तूर, ये सब दाल होते हैं, ठीक है। रबी में चावल, व्हीट, ये सब होता है। और ये क्या होता है, कैन एनीवन टेल मी द टाइमिंग? देखो मॉनसून के स्टार्ट में, खरीफ क्रॉप्स की बात करें तो जुलाई अगस्त में ये स्टार्ट होता है, एंड देन सितंबर अक्टूबर में इसकी कटाई की जाती है, ठीक है। एंड द जायद क्रॉप, जायद क्रॉप जो इन दोनों के बीच में, रबी और खरीफ के बीच में जो छोटा सा टाइम होता है, उसमें जायद क्रॉप्स की खेती की जाती है, जैसे वाटरमेलन, ठीक है, कुकुम्बर, मस्क मेलन, दीज काइंड ऑफ क्रॉप्स आर ग्रोन इन जायद क्रॉप्स, मस्क मेलन, या सो दिस वी हैव लर्न इन द प्रीवियस क्लास। टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द मेजर क्रॉप्स। टुडे वी विल डिस्कस अबाउट मेजर क्रॉप्स विच बी प्रोड्यूस और विच बी कंज्यूम। सो एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग प्रीवियस क्लास एनीवन? आरती, अनुभव, प्रणिका, राजेश, त्रिशा, एनी क्वेश्चंस? शुड वी स्टार्ट द क्लास? ओके, सो टुडे वी विल टॉक अबाउट मेजर क्रॉप्स। सो व्हाट आर द मेजर क्रॉप्स, व्हाट आर द डिफरेंट मेजर क्रॉप्स जो हम लोग कंज्यूम करते हैं, या फिर इंडिया में मोस्टली जो है प्रोड्यूस किया जाता है डिफरेंट पार्ट्स में? सी देयर आर वेरियस रीजन, ठीक है, इंडिया में अलग अलग रीजन, और वहां पे क्या है, डिफरेंट क्लाइमेट है, वेरिएशन इन क्लाइमेट है, डिफरेंट सॉइल है, ठीक है, प्रेसिपिटेशन में भी काफी ज्यादा डिफरेंस है अलग अलग एरियाज में। तो अकॉर्डिंगली जो है अलग अलग एरियाज में अलग अलग टाइप की खेती की जाती है, ठीक है। तो देयर आर सम मेजर क्रॉप्स जो कि इंडिया में प्रोड्यूस किए जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल राइस, व्हीट, पल्सेस, मिलेट्स, टी, कॉफी, ओके, दीज आर सम क्रॉप्स जो कि इंडिया में, और भी बहुत सारे ऑयल सीड, सुगर केन, एटसेट्रा। तो हर की अपनी खुद की रिक्वायरमेंट है, क्लाइमेटिक रिक्वायरमेंट है, वाटर की रिक्वायरमेंट है, इरिगेशन की रिक्वायरमेंट है, दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस वन बाय वन इन दिस टॉपिक, या फिर इन मेजर क्रॉप्स, ओके। तो फर्स्टली वी विल डिस्कस द राइस। वी विल अंडरस्टैंड व्हाट आर द रिक्वायरमेंट्स फॉर प्रोड्यूसिंग और कल्टिवेटिंग राइस, ओके। राइस की हम बात करें तो इट इज स्टेपल फूड, और इंडिया के ज्यादातर पार्ट्स में, स्पेशली अगर हम बात करें नॉर्थ इंडिया की बात करें या फिर साउथ इंडिया की बात करें, तो ज्यादातर एरियाज में राइस कंज्यूम किया जाता है, ठीक है। और इंडिया की बात करें तो इंडिया इज द सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ राइस। इंडिया इज सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ राइस एज वी नो। फर्स्ट पे कौन है, इंडिया का सेकंड पे, तो विच कंट्री इज द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ राइस, कैन एनीवन टेल मी? सेकंड पे तो इंडिया, व्हाट इज द फर्स्ट, हु इज फर्स्ट, एनीवन? चाइना, ओके, चाइना है। देखो दिस इज अ खरीफ क्रॉप, राइट, दिस इज व्हाट, दिस इज अ खरीफ क्रॉप। खरीफ क्रॉप में क्या होता है, वी हैव डिस्कस्ड इन द प्रीवियस क्लास दैट खरीफ क्रॉप में मॉनसून के पहले इसकी खेती की जाती है, ताकि मॉनसून हो, और काफी ज्यादा पानी की रिक्वायरमेंट इस तरह के फसलों को होती है, ठीक है। प्लस टेम्परेचर भी थोड़ा माइल्ड होना चाहिए, कंपेरेटिवली बहुत ज्यादा हॉट नहीं होना चाहिए, ठीक है, मीन्स हॉट भी होना चाहिए लेकिन, तो अराउंड 25 to 30 डिग्री के बीच का टेम्परेचर चाहिए होता है उसको, प्लस बहुत ज्यादा रेनफॉल चाहिए होता है, हाई रेनफॉल, हाई रेनफॉल चाहिए होता है इसको, दैट इज अबव 100 सेंटीमीटर की रेनफॉल चाहिए होती है उसकी, ठीक है। और इरिगेशन भी इसको प्रॉपर चाहिए होता है। राइस की बात करें तो राइस इज ग्रोन इन द मोस्ट ऑफ द नॉर्दर्न पार्ट, जो नॉर्दर्न प्लेन्स है हमारे कंट्री में, नॉर्दर्न प्लेन जो अब ऊपर का पार्ट है, वहां पे इसकी खेती ज्यादा की जाती है, क्योंकि वहां पे जो क्लाइमेटिक कंडीशंस है, जो वाटर की रिक्वायरमेंट है, दैट इज प्रॉपर, इसके कारण यहाँ पे क्या है, बहुत ज्यादा खेती की जाती है राइस। प्लस जो इंडिया के कोस्टल एरियाज है, डेल्टाइक रीजन है, जैसे हम बात करें तमिलनाडु की, तमिलनाडु, केरला, इन सब जगह पे भी राइस की बहुत ज्यादा खेती की जाती है, ठीक है, ओके। बात करें अगर हम अलग अलग एरियाज में, तो देखो अब क्योंकि टेक्नोलॉजिकल चेंजेस बहुत सारे आ गए हैं, बहुत सारे इरिगेशन चैनल्स आ गए हैं, अब लोग जो है प्रेसिपिटेशन पे सिर्फ डिपेंडेंट नहीं है, ठीक है, रेनफॉल की कमी नहीं है, इसीलिए वैसे एरिया जहाँ पे पानी की कमी होती है या फिर लेस रेनफॉल होता है, जैसे पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न यूपी,
इन सब जगहों पे भी अब राइस की काफी अच्छी खेती होने लगी है, राजस्थान की हम बात करें, बिकॉज यहाँ पे प्रॉपर इरिगेशन चैनल है, पानी की भी कमी नहीं है, प्लस क्लाइमेट सुटेबल है, फेवरेबल है, सॉइल भी काफी सुटेबल है, ठीक है। सो दिस वाज ऑल अबाउट राइस। नाउ द सेकेंड क्रॉप इज वीट। वीट इज ऑल्सो अ वेरी इंपॉर्टेंट क्रॉप। वीट से क्या बनता है, कैन एनी वन टेल? आफ्टर राइस इट इज द सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्रॉप यूज इन इंडिया, सबसे ज्यादा कंज्यूम किया जाता है आफ्टर राइस, दैट इज वीट। और ये नॉर्थ और नॉर्थ वेस्ट पार्ट ऑफ कंट्री में बहुत ज्यादा यूज किया जाता है। ओके अच्छा ये कौन सा क्रॉप है, कैन एनीवन टेल मी? राइस जैसे खरीफ क्रॉप है, व्हाट इज वीट? वीट किस टाइप का क्रॉप है, एनीवन? सी वीट इज अ रबी क्रॉप, वीट इज अ रबी क्रॉप। इसको थोड़ा कंपेरेटिवली राइस से थोड़ा ठंडा टेम्परेचर चाहिए होता है, प्लस पानी की भी उतनी ज्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होती है, ठीक है। टेम्परेचर की हम बात करें तो अराउंड 20 to 25 degrees की टेम्परेचर चाहिए होती है इसको, और रेनफॉल की बात करें तो 50 to 75 सेंटीमीटर का रेनफॉल चाहिए होता है। अनलाइक राइस, इसे उतने ज्यादा वाटर की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। इंडिया में बात करें तो नॉर्दर्न प्लेन्स में भी, जैसे गंगा सतलज प्लेन नॉर्थ इंडिया में और डेक्कन प्लेटूज में, इन सब जगह एरियाज में से गंगा सतलज जो रिवर है, रिवर के किनारे जो गंगा सतलज मीन्स गंगा और सतलज से जो बना हुआ जो प्लेन एरिया है, जो रिवर के किनारे वाले जो एरियाज है, जो सिटीज है, स्टेट्स है, वहां पे इसकी बहुत ज्यादा खेती की जाती है। साथ ही साथ डेक्कन डेक्कन एरिया, जो डेक्कन प्लेटू एरिया है हमारा, वहां पे भी इसकी काफी ज्यादा खेती की जाती है, ठीक है। मेजर ग्रोइंग क्रॉप्स, अगर मेजर वीट प्रोड्यूसिंग स्टेट्स की हम बात करें तो हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान। हरियाणा, पंजाब, यूपी, बिहार, राजस्थान, ठीक है। ये सब नॉर्दर्न प्लेन्स वाले एरिया है। और अगर हम डेक्कन प्लेटू की बात करें तो वी हैव मध्य प्रदेश, जहां पे बहुत ज्यादा इसकी खेती की जाती है। ओके तो वी हैव लर्न अबाउट टू क्रॉप्स। नाउ द थर्ड टाइप ऑफ क्रॉप, दैट इज मिलेट। मिलेट्स, नो व्हाट डू अंडरस्टैंड बाय मिलेट? मिलेट्स क्या होते हैं, एनीवन? कैन एनी वन टेल मी व्हाट डू अंडरस्टैंड बाय मिलेट? यस, बाजरा सुना आपने? बाजरा जो बड़े बड़े कोर्स होते हैं, जैसे ज्वार, बाजरा, रागी, ये सब क्या है? मिलेट्स हैं हमारे, ठीक है। और ये इंपॉर्टेंट मिलेट्स हैं, और ये जो है काफी न्यूट्रिशियस होते हैं, ठीक है। अनलाइक राइस एंड वीट, इनमें इससे ज्यादा न्यूट्रिशन होती है, ठीक है। जैसे रागी की अगर हम बात करें तो रागी इज रिच इन आयरन, मैग्नीशियम, कैल्शियम एक्सेट्रा। सिमिलरली ज्वार की हम बात करें तो ज्वार भी जो है बहुत ज्यादा प्रोड्यूस किया जाता है। मेजर ज्वार प्रोड्यूसिंग स्टेट्स की अगर हम बात करें, ज्वार, बाजरा, रागी, तो ये कहाँ पे होता है? महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश। देखो मिलेट्स में बहुत ज्यादा वाटर की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, ठीक है। यहाँ पे बहुत ज्यादा जो है वाटर की रिक्वायरमेंट नहीं होती, प्लस टेम्परेचर भी इसको कैसा चाहिए, थोड़ा हॉट भी टेम्परेचर चलता है। अगर हम बात करें वन बाय वन, तो बाजरा की अगर हम बात करें तो बाजरा को सैंडी सॉइल चाहिए या फिर ब्लैक सॉइल चाहिए, जो महाराष्ट्र में हमें पाया जाता है। तो बाजरा जो है महाराष्ट्र में ब्लैक सॉइल की इसको रिक्वायरमेंट है। मेजर अगर प्रोड्यूसिंग स्टेट हम बाजरा की बात करें तो वी हैव महाराष्ट्र, अगेन उत्तर प्रदेश, राजस्थान, राजस्थान, यूपी, हरियाणा, गुजरात एंड पार्ट्स ऑफ महाराष्ट्र, ठीक है। फिर है हमारा रागी, थर्ड क्रॉप इज रागी। तो रागी को चाहिए ब्लैक सॉइल और सैंडी और लूमी, मीन्स इसको भी ब्लैक एंड सैंडी सॉइल चाहिए। मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट की बात करें तो सिक्किम, तमिलनाडु, हिमाचल, झारखंड एंड अरुणाचल प्रदेश, जो नॉर्थ ईस्टर्न साइड है, ठीक है। नॉर्थ और नॉर्थ ईस्टर्न साइड और कोस्टल में तमिलनाडु भी है। तो तमिलनाडु एंड कर्नाटका, दीज आर द एरिया जहां पे मिलेट्स प्रोड्यूस किए जाते हैं, ठीक है। यहाँ तक किसी को कोई डाउट्स? वी हैव डिस्कस्ड टिल थ्री इंपॉर्टेंट क्रॉप्स, मेजर क्रॉप्स। एनी क्वेश्चंस टिल हेयर, एनीवन?
Yes. Anyone? जब मिलेट रागी क्रॉप, रबी क्रॉप है या फिर खरीफ क्रॉप क्रॉप है? कैन एनीवन टेल मिलेट्स कैसा है, खरीफ है या फिर रबी है? देखो मिलेट एक खरीफ क्रॉप है, ओके दिस इज अ खरीफ क्रॉप, ओके। नाउ द फोर्थ वन इज मेज, फोर्थ वन इज मेज। मेज क्या होता है, कैन एनीवन टेल मी, भुट्टा जिसको कहते हैं, भुट्टा, राइट। इट इज अ क्रॉप जो कि ह्यूमंस भी खाते हैं और एज वेल एज एनिमल्स के फॉर्डर के लिए भी यूज किया जाता है, तो ये फूड एंड फॉर्डर दोनों की कैटेगरी में आता है ये, ठीक है। फूड एंड फॉर्डर दोनों की कैटेगरी में आता है ये भी, ये क्या है, खरीफ क्रॉप है। खरीफ क्रॉप जिसको टेम्परेचर 21 to 27 डिग्री के बीच का टेम्परेचर चाहिए, और इसको एलुवियल सॉइल, जो पुराना एलुवियल सॉइल गंगा के आसपास का जो एरिया है, जो एलुवियल सॉइल है। एलुवियल सॉइल क्या होता है, माउंटेन से जब रिवर्स अपने साथ बहुत सारा मिनरल्स लेके आते हैं और उसको उस मिनरल को डिपॉजिट करते हैं, तो दैट इज नोन एज एलुवियल सॉइल, ठीक है। मोस्टली खरीफ क्रॉप है, लेकिन कुछ कुछ एरिया जैसे बिहार है, सम पार्ट्स ऑफ यूपी है, वहां पे राबी सीजन में भी इसको यूज किया जाता है, ठीक है। मॉडर्न टेक्नोलॉजीज का जैसे HYV सीड्स, अच्छा HYV सीड्स, व्हाट डू अंडरस्टैंड बाय HYV सीड्स, व्हाट इज HYV, कैन एनीवन टेल मी, और डू यू नो अबाउट HYV, व्हाट इज HYV, हाई यील्ड वैरायटी, हाई यील्ड वैरायटी। इस तरह के सीड्स को ग्रो करने से क्या होता है, जो काफी बड़े बड़े और अच्छे क्वालिटी के जो क्रॉप्स हैं वो निकलते हैं, ठीक है। इसमें HYV सीड्स, फर्टिलाइजर्स और इरिगेशन चैनल की मदद से जो है इसके प्रोडक्शन को बढ़ाया जाता है। मेजर स्टेट्स की हम बात करें प्रोड्यूसिंग, तो वी हैव कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, यूपी, बिहार, आंध्र प्रदेश, एपी, तेलंगाना एंड एमपी, दीज आर सम मेजर मेज प्रोड्यूसिंग स्टेट, ओके। नेक्स्ट वी हैव इज पल्सेस, डिफरेंट टाइप्स ऑफ पल्सेस आर देयर, कौन कौन से पल्सेस है, कैन एनीवन टेल, उड़द, मूंग, मसूर, तुअर, चना, बहुत सारे टाइप के हैं। तो इंडिया की बात करें तो इंडिया इज द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ पल्सेस इन द वर्ल्ड, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है विच यू हैव टू रिमेंबर, दैट इंडिया इज द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ पल्सेस इन द वर्ल्ड। ठीक है, पल्सेस की बात करें तो आपने बहुत बार सुना होगा, घर में भी बोलते होंगे कि प्रोटीन का, इट इज अ मेजर सोर्स ऑफ प्रोटीन फॉर वेजिटेरियंस, इट इज अ मेजर सोर्स ऑफ प्रोटीन। तीन टाइप्स के फूड होते हैं, आपने लोअर क्लासेस में पढ़ा होगा, बायोलॉजी में भी पढ़ा होगा, ठीक है। तीन टाइप्स के कौन कौन से होते हैं, बॉडी बिल्डिंग, एनर्जी गिविंग और विटामिन, कार्बोहाइड्रेट्स एंड प्रोटीन। तो प्रोटीन कौन सा है, बॉडी बिल्डिंग फूड है, ठीक है। और पल्सेस जो है वेजिटेरियंस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स है प्रोटीन के लिए। मेजर पल्सेस की हम बात करें तो वी हैव तुअर, चना, मूंग, उड़द, ओके, मसूर, ये सब अलग अलग टाइप्स हैं किसके, दाल के, ठीक है, ग्राम एटसेट्रा। अच्छा पल्सेस जो है खरीफ है या फिर रबी है, कैन एनी वन टेल मी। देखो पल्सेस दोनों कैटेगरी में, अकॉर्डिंग टू जैसे कुछ जो पल्सेस होते हैं वो खरीफ क्रॉप में आते हैं, वेर एज सम पल्सेस कम्स अंडर द रबी क्रॉप, ओके। पल्सेस की हम बात करें तो इसे काफी लेस मॉइस्चर, इन्हें कम पानी में भी इनका रिक्वायरमेंट हो जाता है, इनको ज्यादा पानी की जरूरत नहीं है, ठीक है। इनको कम पानी चाहिए होता है, इन इवन ड्राई कंडीशन जैसे कि राजस्थान है या फिर गुजरात है, जहाँ पे बहुत ज्यादा प्रेसिपिटेशन नहीं होता, उन सब एरियाज में भी इनकी खेती अच्छे से हो जाती है, ठीक है। बात करें तो अरहर, जितने भी जो दाल है, दाल में एक बहुत अच्छी क्वालिटी होती है कि अगर जिस भी सॉइल पे दाल की खेती की जाती है वहां की न्यूट्रिशनल वैल्यू जो है अपने आप बढ़ जाती है, मींस उसमें नाइट्रोजन होता है, एक्सेप्ट अरहर। अरहर के अलावा जो सॉइल की जो फर्टिलिटी होती है, क्योंकि ये क्या करते हैं, दाल जो है सॉइल में नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं, जिसके कारण जो है
सॉइल की फर्टिलिटी मेंटेन रहती है। ठीक है, मेजर एरियाज की हम बात करें, मेजर पल्स प्रोड्यूसिंग एरियाज की अगर हम बात करें, सो वी हैव मध्य प्रदेश और एमपी, शॉर्ट में लिखते हैं, यूपी, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, ठीक है, दीज आर ड्राई एरियाज, महाराष्ट्र एंड कर्नाटका, दीज आर मेजर। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इन्हीं जगह पे यूज होता है, बहुत बार आप बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, नहीं ऐसा नहीं है कि सिर्फ इन्हीं जगह पे होता, होता बहुत सारे जगहों पे, क्योंकि टेक्नोलॉजिकल बढ़ गई है, लोग क्या करते हैं सभी जगह, लेकिन जो मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट है जहां पे इसकी सबसे ज्यादा खेती की जाती है, ठीक है, तो दीज आर सम मेजर क्रॉप्स जो कि फूड क्रॉप्स थे हमारे। दीज आर कौन कौन से थे, हमने किसके किसके बारे में पढ़ा, राइस, वीट, मिलेट्स, मेज एंड पल्सेस, दीज आर मेजर फूड क्रॉप्स, मीन्स जनरली इसको हम खाने में इस्तेमाल करते हैं। ओके okay? तो इनको क्या कहा जाता है, दीज आर कॉल्ड, दीज फाइव आर कॉल्ड फूड क्रॉप्स। नाउ देयर आर सम अदर फूड क्रॉप्स विच आर नॉट ग्रेन्स, ये फूड क्रॉप्स के साथ साथ क्या है, ग्रेन्स है, ठीक है, ग्रेन्स में आते हैं इनकी गिनती। अब कुछ फूड क्रॉप्स है जो कि ग्रेन्स में नहीं आते, ग्रेन मतलब क्या होता है, छोटा छोटा दाना, अगर हम इसकी बात करें तो ये छोटे छोटे साइजेस की होते हैं। अब हम कुछ क्रॉप्स की बात करेंगे जो काफी बड़े साइज के होते हैं, फॉर एग्जाम्पल शुगर केन, शुगर केन की साइज काफी बड़ी होती है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल ऑयल सीड्स, टी, ये सब के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो अभी हमने फूड क्रॉप्स जो कि थे विच आर ग्रेन्स वो खत्म किया, अब हम पढ़ेंगे फूड क्रॉप्स अदर देन ग्रेन्स। सो एनी क्वेश्चन टिल नाउ, एनी डाउट, एनीवन, एनी क्वेरीज, प्लीज आस्क। ऐसे तो ये बहुत ज्यादा डिफिकल्ट टॉपिक नहीं है, थोड़ा सा इलस्ट्रेशन है इसमें, बट स्टिल इफ यू हैव एनी डाउट रिगार्डिंग विच वन इज अ रबी क्रॉप और विच वन इज अ खरीफ क्रॉप, यू कैन आस्क योर क्वेश्चंस। नाउ वी विल स्टार्ट फूड क्रॉप्स अदर देन ग्रेन्स जो कि ग्रेन्स नहीं है, ठीक है, सो फर्स्ट वी विल टॉक अबाउट शुगर केन। शुगर केन की हम बात करें तो इट इज अ ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल क्रॉप है, मीन्स ट्रॉपिकल एरियाज एज वेल एज सब ट्रॉपिकल एरियाज में ये खेती इनकी की जाती है, ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल। सर ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल में क्या डिफरेंस होता है, या फिर क्या होते हैं ट्रॉपिकल कंट्रीज, या फिर ट्रॉपिकल एरियाज कौन से एरियाज होते हैं, कैन एनीवन टेल मी, एनीवन? ओके लेट मी शो यू इमेज दैट विल हेल्प यू टू अंडरस्टैंड, जस्ट गिव मी अ मिनट। कैन यू सी दिस इमेज ऑन योर स्क्रीन, लेट मी जूम इट आउट। देखो ये कुछ हीट जोन्स है, ठीक है, यू माइट हैव हर्ड, आपने इसको प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा होगा अबाउट आर्टिक सर्कल, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, इक्वेटर, ठीक है, तो ये अलग अलग जोन्स हैं, हीट जोन्स हैं। और ट्रॉप इक्वेटर, इक्वेटर क्या होता है, इक्वेटर इज द लाइन, इट इज एन इमेजिनरी लाइन विच डिवाइड्स अवर अर्थ इंटू टू इक्वल हाफ, ये तो सभी को पता है। बट इक्वेटर की एक और बात है कि यहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट होती है, ठीक है, इक्वेटर उसके आसपास के एरियाज जो कि ट्रॉपिकल एरियाज होते हैं, ये देखो यहाँ ट्रॉपिक के ये जो लाइन है ये इक्वेटर की लाइन है, लेट मी मार्क इट विद ब्लू, ये 0 डिग्री पे होता है, और इससे 10 डिग्रीज ऊपर नीचे, मीन्स 10 डिग्रीज नॉर्थ एंड 10 डिग्री साउथ, ये जो एरिया है 10 डिग्रीज का, ये सब क्या होता है, ये भी काफी गर्म होते हैं, यहाँ पे डायरेक्ट हीट होती है, ठीक है, और उसके 5 डिग्रीज के ऊपर नीचे ट्रॉपिकल एरियाज के, ये जो 5 डिग्रीज का एरिया है ऊपर और 5 डिग्रीज नीचे, इनको कहा जाता है सब ट्रॉपिकल एरियाज, ठीक है। तो इंडिया की बात करें तो इंडिया इज अ ट्रॉपिकल कंट्री, इंडिया की जो आदि और सब ट्रॉपिकल नॉर्थ पार्ट जो है वो सब ट्रॉपिकल जोन में आता है, वेर एज जो साउथ पार्ट है, जो डेक्कन पार्ट है, वो ट्रॉपिकल कंट्री में आता है। तो इंडिया में जो है शुगर केन की खेती आराम से पॉसिबल है। तो शुगर केन की हम बात करें तो शुगर केन कैसी क्रॉप है, एक ट्रॉपिकल या फिर सब ट्रॉपिकल क्रॉप है, इसका मतलब इसे काफी ज्यादा हीट की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। तो ये कहाँ पे ग्रो कर सकता है, शुगर केन ट्रॉपिकल एरियाज यानी हॉट एंड ह्यूमिड कंडीशंस में,
हॉट एंड ह्यूमिड, ठीक है। टेम्परेचर रिक्वायरमेंट की बात करें तो 21 से 27 डिग्री का टेम्परेचर चाहिए होता है, और रेनफॉल की अगर हम बात करें, रेनफॉल की अगर हम रिक्वायरमेंट की बात करें, तो वी नीड 75 to 100 सेंटीमीटर, ठीक है। साथ ही साथ इसे पानी की अच्छी खासी रिक्वायरमेंट होती है, यहाँ पे कम रेनफॉल होती है, ठीक है। अलग अलग सॉइल्स में इसकी खेती की जाती है, और इसमें मैनुअल लेबर की बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट होती है। इट रिक्वायर्स ह्यूज लेबर, ठीक है, लेबर्स की, क्योंकि इसको सोइंग से लेके फिर इसको देखने तक, हार्वेस्टिंग तक जो है, इसकी बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट होती है लेबर्स की। इंडिया की बात करें तो इंडिया इज सेकेंड इन शुगर केन प्रोडक्शन। शुगर केन प्रोडक्शन में जो है इंडिया सेकेंड है। शुगर केन जो है हमारे लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रॉप हो जाता है, क्योंकि शुगर केन से ही शुगर बनता है। तो शुगर इंडस्ट्रीज जो है हमारे पूरे वर्ल्ड में शुगर की डिमांड है, इसलिए क्या है, शुगर केन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रॉप हो जाता है। सेकेंड नंबर पे हम आते हैं, फर्स्ट नंबर पे कौन है, फर्स्ट नंबर पे भी है ब्राजील। ब्राजील में इसकी बहुत ज्यादा खेती होती है, दिस इज ऑल्सो अ ट्रॉपिकल कंट्री, ठीक है। शुगर केन से क्या क्या बनता है, शुगर बनता है, साथ ही साथ जैगरी जो गुड़ बनता है वो भी इसी से बनता है, खांडसारी भी इससे बनता है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रॉप माना जाता है, ठीक है। मेजर शुगर केन प्रोड्यूसिंग एरियाज की अगर हम बात करें तो वी हैव यूपी, एमपी, महाराष्ट्र, नॉट एमपी सॉरी, महाराष्ट्र, बिहार, देन वी हैव साउथ तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, पंजाब, हरियाणा, ओके। सो दीज आर सम मेजर शुगर केन प्रोड्यूसिंग एरियाज, ठीक है। यहां तक कोई डाउट किसी को, एनीवन? सो सेकेंड फूड क्रॉप दैट इज नॉट अ ग्रेन इज ऑयल सीड्स। देखो बहुत सारे ऑयल्स हम लोग यूज करते हैं, डिफरेंट टाइप्स के ऑयल यूज करते हैं, जैसे कि मस्टर्ड ऑयल, रिफाइंड ऑयल, ऑलिव ऑयल एटसेट्रा, ठीक है। तो ये सब ऑयल कहाँ से आता है, तो इनकी भी खेती की जाती है, सीड्स होते हैं जिनको फिर प्रोसेस करके उनसे ऑयल को निकाला जाता है, ठीक है। तो इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया जो है सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हुआ करता था ग्राउंड नट, हाँ ग्राउंड नट ऑयल में चाइना के बाद, ठीक है। ग्राउंड नट ऑयल की हम बात करें, मूंगफली का जो तेल होता है, ग्राउंड नट ऑयल की बात करें तो सेकेंड हम लोग थे आफ्टर चाइना, ये 2008 का हमारे पास डेटा है। फर्स्ट पे चाइना है और सेकेंड पे हम लोग इंडिया थे। रेप सीड में जो है हम लोग थर्ड लार्जेस्ट है, थर्ड नंबर पे आते हैं हम लोग। और अलग अलग जो है दुनिया की अगर हम बात करें, बहुत टाइप के सीड्स हैं, मस्टर्ड है, सोयाबीन है, ठीक है, बहुत टाइप के जो होते हैं। तो दुनिया का जो ऑलमोस्ट 12% जो है क्रॉप वो क्या है, इंडिया में प्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है। इंडिया में अगर मेन बात करें तो वी हैव ग्राउंड नट, मूंगफली का तेल जिसको कहते हैं, वी हैव मस्टर्ड जो कि आप लोग मोस्टली यूज करते होंगे, कोकोनट ऑयल, मोस्टली दीज ऑयल इज प्रोड्यूस्ड इन साउथ इंडिया या फिर घर में भी रेगुलर अलग अलग काम के लिए, तिल का तेल, सिसमे सीड जिसको कहते हैं, सेसमे सीड, सोयाबीन, कैस्टर ऑयल, कॉटन सीड, सनफ्लावर एंड अदर ऑयल्स, ठीक है। ऑयल जो है जनरली अलग अलग पर्पस के लिए, खाने के लिए भी, साथ साथ बॉडी में एज अ मॉइस्चराइजर भी बहुत लोग यूज करते हैं, ठीक है। तो एडिबल ऑयल्स होते हैं ये, दीज आर सम एडिबल ऑयल्स। एडिबल किसको कहते हैं, जिसको हम खाने के यूज में ला सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ कुछ ऑयल्स की बात करें, इसमें से कुछ ऑयल है जो कि एज अ सम किसी कुछ इंडस्ट्रीज के लिए एज अ रॉ मटेरियल भी इनका यूज किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें सोप्स की, कॉस्मेटिक्स की या फिर ऑइंटमेंट्स की, तो इनमें भी बहुत सारे अलग अलग टाइप्स के ऑयल का यूज किया जाता है, ठीक है। ग्राउंडनट की बात करें अगर हम, तो ग्राउंडनट क्योंकि हमारे यहाँ सबसे ज्यादा प्रोड्यूस होता है, तो ग्राउंडनट जो है एक खरीफ क्रॉप्स है, और सब हाफ जितना भी ऑयल प्रोड्यूसिंग है उसमें सबसे ज्यादा ग्राउंडनट की खेती की जाती है। अगर हम बात करें तो गुजरात जो है हमारे यहाँ लास्ट 10 ईयर्स में, जो प्रीवियसली 10 ईयर्स यानी 2011 to 2012 के बीच में हमारे पास ग्राउंडनट में सबसे नंबर वन पे था गुजरात, ग्राउंडनट प्रोडक्शन के मामले में, ठीक है।
लिंसीड्स और मस्टर्ड जो है वो एक राबी क्रॉप है, और सेसमी सीड जो तिल का तेल होता है, ठीक है, व्हाइट व्हाइट सेसमी सीड्स होता है, वो ज्यादातर नॉर्थ इंडिया में प्रोड्यूस होता है, और कैस्टर सीड जो है वो क्या है, राबी और खारिफ दोनों में यूज होता है, ठीक है। सेसमे की बात करें अगर हम, सेसमम सीड, तो ये क्या है, खारिफ क्रॉप नॉर्थ में, खारिफ इन नॉर्थ, और राबी इन साउथ, अलग अलग टाइम पे अलग अलग टेम्परेचर के अकॉर्डिंगली फिर वहां पे प्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है। नाउ द थर्ड टाइप ऑफ फूड क्रॉप दैट इज नॉट ग्रेन इज अ टी। टी के बारे में हम लोग सभी लोग जानते हैं, टी कल्टीवेशन जो है हमारे यहाँ ब्रिटिशर्स ने चालू किया था चाइना से, या इसकी हिस्ट्री है, ठीक है। तो ये प्लांटेशन एग्रीकल्चर के अंदर आता है, मीन्स इसकी प्लांट्स उगाई जाती है, और प्लांट से फिर लीव्स को तोड़ा जाता है, उनको ड्राई किया जाता है, और देन फिर प्रोसेस करके इनको बेचा जाता है, ठीक है। तो टी जो है एक प्लांटेशन कल्टी एग्रीकल्चर के अंदर आता है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बेवरेज क्रॉप है। बेवरेज क्रॉप का मतलब क्या समझते हैं आप? कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज अ बेवरेज क्रॉप? बेवरेज का मतलब क्या होता है? सर हिंदी में क्या कहते हैं सर? बेवरेज मींस जो चीज हम जिसको ड्रिंक पी सकते हैं, जैसे चाय है, चाय क्या है, बेवरेज। कोई भी चीज जिसको हम पी सकते हैं उसको हम बेवरेज के रूप। कहवा। जी हेलो सर, यस सदा बोलिए। कहवे होता कॉफी। हाँ, चाय कॉफी ये सब बेवरेज क्रॉप है, मीन जिसको हम पी सकते हैं, ठीक है। बाकी यस सर। सारे क्रॉप्स को हम जनरली क्या करते हैं, खाते हैं। बट टी है क्या, टी को हम खाते तो नहीं, उसको पानी में बॉईल करके या फिर मिल्क में बॉईल करके उसको हम फिर ड्रिंक करते हैं, राइट। तो वैसी क्रॉप जिनको हम ड्रिंक करते हैं उसको हम क्या कहते हैं, बेवरेज क्रॉप करते हैं। और इनको इंट्रोड्यूस किया गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा, ठीक है। स्टार्टिंग जो है ये चाइना में हुआ था, चाइना में, और फिर इंडिया में भी धीरे धीरे इनकी खेती होने लगी। अभी अगर हम बात करें तो अभी मोस्ट ऑफ इंडियंस, अगर आप इंडिया में देखोगे तो हर घर में आपको चाय पीने वाले लोग मिल ही जाएंगे। इंडिया में कहीं ना कहीं आप कहीं भी जाओगे आपको एक चाय की शॉप मिल जाएगी। तो चाय की जो है इंडिया में बहुत ज्यादा डिमांड है, बहुत ज्यादा कंजम्पशन है, ठीक है। और चाइना के बाद जो है हम लोग बहुत बड़े टी प्रोड्यूसर है वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में हमारी चाय फेमस है, ठीक है। अगर कंडीशंस की बात करें तो जो है ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल कंडीशंस, तो क्योंकि इंडिया क्या है, अभी मैंने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था कि ट्रॉपिकल कंट्री है, तो यहाँ पे कंडीशन जो है ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल कंडीशंस में इसकी बहुत अच्छी खेती होती है, ठीक है। मीन्स हीट यहाँ पे ज्यादा चाहिए होता है, ठीक है। प्लस वाटर जो है इसको, वाटर लॉगिंग मीन्स वाटर इसको चाहिए होता है लेकिन कम अमाउंट में। इसलिए आप देखोगे कि ये स्लोपी एरियाज में स्लोप्स बनाए जाते हैं, इनकी जो खेती होती है वो स्लोप्स पे की जाती है, ताकि पानी जो है आए और उसके साथ प्रॉपरली ड्रेन हो जाए, पानी वहां पे होल्ड ना करे, ठीक है। तो यहाँ पे इनको कैसी रिक्वायरमेंट होती है, ह्यूमिडिटी भी चाहिए होती है और साथ साथ मॉइस्चर फ्री मीन्स एंड मॉइस्चर फ्री कंडीशन चाहिए होती है। मॉइस्चर फ्री, ठीक है। यहाँ पे जो फ्रीक्वेंट शावर दिए जाते हैं जिसके कारण इसकी जो लीव्स होती है काफी सॉफ्ट होती है। और टी जो है एक लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री है। टी एक, टी इज अ लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री। इसका मतलब क्या समझते हैं आप? मीन्स इसमें बहुत ज्यादा लेबर की रिक्वायरमेंट होती है, टी के प्लांटेशन से लेके उसके लीव्स को तोड़ने तक, पैकेजिंग से फिर पहुंचाने तक बहुत सारे लेबर्स की रिक्वायरमेंट होती है। इसमें जो भी काम होता है हाथों से किया जाता है, मशीनरी का यूज कम से कम किया जाता है, इसीलिए इसको लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री कहा जाता है। मीन्स जिसमें लेबर की बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट होती है, बहुत ज्यादा डिमांड होती है, ठीक है। किसी भी प्रोसेस में इसमें लेबर, स्किल्ड लेबर की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। टी गार्डन अगर आप देखोगे तो मोस्टली दार्जिलिंग में या फिर असम में आपको बहुत सारे टी गार्डन, जहां पे हिली एरियाज है, ठीक है, असम है, जलपाईगुड़ी है, वेस्ट बंगाल है, तमिलनाडु के कुछ एरियाज हैं, केरला है, वहां पे आपको जो है टी की खेती दिख मिल जाएगी, ठीक है। इंडिया की अगर हम बात करें तो 2008 का जो हमारे पास डेटा है उसमें चाइना और टर्की के बाद हम लोग थर्ड नंबर पे आते हैं, ठीक है। कंज्यूमर में हम लोग सेकंड नंबर पे आते हैं, वेर एज प्रोडक्शन में हम लोग 2008 का हमारे पास जो डेटा है उसके अकॉर्डिंगली थर्ड नंबर पे आते हैं, आफ्टर चाइना एंड टर्की, ओके। नाउ द थर्ड टाइप ऑफ क्रॉप इज कॉफी। दिस इज ऑल्सो अ बेवरेज क्रॉप। कॉफी की अगर हम बात करें तो 3.2% जो वर्ल्ड का जो कॉफी, हमारे पास डेटा है लास्ट डेटा 2008 का जो डेटा है उसके अकॉर्डिंग दुनिया का जो 3.2%
परसेंट जो प्रोडक्शन है वो हमारे इंडिया में किया जाता है। प्रोडक्शन वर्ल्ड में जितना भी कॉफी प्रोड्यूस किया जाता है उसका 3.2% इंडिया में होता है, और इंडिया की जो कॉफी होती है वो बहुत अच्छी क्वालिटी की होती है। ठीक है, दो टाइप के कॉफीज के वैरायटी होते हैं। द अरेबिका वैरायटी जो कि सबसे अच्छी वैरायटी होती है, वो यमन से इंडिया लाया गया था, बाबा बुदान एक पर्सन थे उनके द्वारा, और उन्होंने इसकी खेती स्टार्ट की थी। इसे बाबा बुदान हिल्स एक जगह है, बाबा बुदान हिल्स, इसके पीछे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि यमन से जो है कभी भी कॉफी किसी को बाहर लाया नहीं, लाने नहीं दिया जाता था। तो बाबा बुदन जो थे उन्होंने क्या किया कि कॉफी की जो सीड है उसको अपने मुंह में छुपा कर वहां से यमन से वो इंडिया लाए थे, और वहां पे फिर उन्होंने इसकी खेती की थी। ठीक है, जो कि कर्नाटका में अभी नीलगिरी के पास है, और बाबा बुदन हिल्स काफी फेमस है। कॉफी की बात करें तो कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु में इसकी बहुत ज्यादा खेती की जाती है। ओके, चलो, तो दिस वाज ऑल द फूड क्रॉप्स दैट आर नॉट ग्रेन्स। नेक्स्ट आर द हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स। हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स का मतलब क्या समझते हैं आप? सर डिजर्ट क्षेत्र एरिया है सर, उसमें उगाए जाते हैं। नहीं, हॉर्टिकल्चर, हॉर्टी हॉट नहीं है, हॉर्टी है, HOR, ठीक है, का मतलब जी फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स, साग सब्जी जिसको हम कहते हैं ना, अच्छा, यस सर। उनकी भी तो खेती की जाती है ना। तो जी ये जी जी हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स के अंडर आते हैं, जितने भी फ्रूट्स और वेजिटेबल्स होते हैं वो हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स के अंडर आते हैं। और चाइना के बाद, क्योंकि चाइना की पॉपुलेशन भी हमसे ज्यादा है, तो वहां पे जो है क्रॉप्स की रिक्वायरमेंट भी, जाहिर सी बात है कि लोग ज्यादा है तो फूड की भी डिमांड ज्यादा होगी। तो मोस्ट ऑफ में जो है हम लोग सेकेंड नंबर पे आते हैं, और चाइना जो है नंबर वन पे आता है प्रोडक्शन में। ठीक है, मोस्ट ऑफ क्रॉप्स में। तो यहाँ पे भी हॉर्टिकल्चर की भी बात करें अगर, तो हम लोग सेकेंड नंबर पे आते हैं आफ्टर चाइना, साग सब्जियों के मामले में, फलों के मामले में हम लोग जो है सेकेंड नंबर पे आते हैं। इंडिया में जो है ट्रॉपिकल एज वेल एज टेम्परेट, मीन्स गर्म गर्मी के टाइम के भी फल और नॉर्मल मौसम के भी फल है। ठीक है, मैंगोज, मैंगोज जो है इंडिया के वर्ल्ड फेमस है। ठीक है, बहुत सारे मैंगोज की वैरायटी है, आपने बहुत सारा सुना होगा, मालदा आम और बहुत सारे अजीब अजीब, लंगड़ा आम, ठीक है, चौसा, दशहरी दशहरी दशहरी, ये सब बहुत ही फेमस आम है और ये वर्ल्ड वाइड फेमस है। तो इंडिया में जो है महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल के जो मैंगोज है बहुत फेमस है। नागपुर के ऑरेंजेस, ठीक है, ये भी वर्ल्ड फेमस है। साथ ही साथ चेरापूंजी और नागपुर के साउथ इंडिया के आपको बनाना, या फिर बिहार की लीची, मेघालय के पाइनएप्पल, आंध्र प्रदेश के ग्रेप्स, ये सब बहुत ही फेमस है। ठीक है, तो अलग अलग वराइटीज है। कश्मीर के एप्पल्स वर्ल्ड फेमस है, कश्मीर एप्पल्स, ठीक है, इन सबको GI टैग भी मिला हुआ है। बिहार की लीची, ये सब पूरे वर्ल्ड में फेमस है और इनकी पूरे वर्ल्ड में बहुत ज्यादा डिमांड है। इंडिया की अगर हम बात करें तो 13% पूरे वर्ल्ड का जो वेजिटेबल है वो अकेले इंडिया ग्रो करता है। 13% ऑफ टोटल वेजिटेबल इन द वर्ल्ड अकेले इंडिया ग्रो करता है। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट वेजिटेबल जैसे पी, कॉलीफ्लावर, अनियन, कैबेज, टोमेटो, ब्रिंजल, पोटैटो, ये सारे इंपॉर्टेंट क्रॉप्स हैं। ठीक है, तो दिस वाज ऑल अबाउट हॉर्टिकल्चर। नाउ वी विल रीड अबाउट नॉन फूड क्रॉप्स। अभी तक हमने फूड क्रॉप्स के बारे में पढ़ा, मीन्स जिसको हम कंज्यूम करते हैं, डेली यूजेस में खाते हैं। ठीक है, ये कुछ ऐसे क्रॉप्स हैं जिसको हम खाते नहीं है। फॉर एग्जाम्पल हम बात करें रबड़, इंडस्ट्रीज में यूज किया जाता है टायर बनाने के लिए, या फिर अदर मशीनरीज के लिए भी इसका यूज किया जाता है। वी हैव कॉटन क्लोथ्स बनाने के लिए, जूट, तो ये दोनों टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज में इनकी बहुत ज्यादा डिमांड है, और ये मैकेनिकल और अदर इंडस्ट्रीज में, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज में इसकी डिमांड है। तो दीज आर द नॉन फूड क्रॉप्स, मतलब इनकी भी खेती की जाती है लेकिन ये खाने खाए नहीं जाते। ठीक है, तो अभी तक हमने क्या पढ़ा? हमने पढ़ा सिर्फ फूड क्रॉप्स के बारे में। पहले हमने पढ़ा फूड क्रॉप्स दैट आर ग्रेन्स, फिर हमने पढ़ा फूड क्रॉप्स दैट आर नॉट ग्रेन्स, और अभी हम पढ़ेंगे नॉन फूड क्रॉप्स। तो बिफोर स्टार्टिंग दिस, अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी क्वेरी है, तो यू कैन आस्क। नो सर, क्लियर है। चलो ठीक है, तो फिर अभी हम लोग स्टार्ट करेंगे नॉन फूड क्रॉप्स। तो सबसे पहले नॉन फूड क्रॉप्स में हम पढ़ेंगे रबड़ के बारे में।
रबड़ क्या है? एक इक्विटोरियल क्रॉप है. इक्विटोरियल क्रॉप क्या होता है? कैन एनीवन टेल मी इक्विटोरियल क्या होता है? देखो इक्विटोरियल है, साथ ही साथ ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल भी, क्योंकि इक्वेटर के आसपास ही. इक्वेटोरियल मीन्स वो रीजन जो इक्वेटर के आसपास आता है, जिसमें ट्रॉपिकल सॉरी ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल एरियाज. अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया इक्वेटर क्या है. हमारा एक इमेजिनरी लाइन है जो कि अर्थ को टू हाफ में डिवाइड करता है और इसको हम 0 डिग्री मानते हैं, ठीक है. फिर ट्रॉपिकल जो होता है इक्वेटर से 10 डिग्री ऊपर और 10 डिग्री नीचे होता है, वो हमारा क्या, ये होता है इक्वेटर, ये होता है हमारा ट्रॉपिकल, 10 डिग्री ऊपर, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर ऊपर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन नीचे, और इसके 5 डिग्री ऊपर और 5 डिग्री नीचे जो होता है सब ट्रॉपिकल जोन होता है, सब ट्रॉपिकल. अभी मैंने थोड़ी देर पहले एक डिस्कस किया था, कुछ बच्चे बाद में आए तो उनके लिए मैं फिर से डिस्कस कर दे रहा हूँ. तो ये जो जोन होता है, जो 0 से 15 डिग्री का जो ऊपर नॉर्थ और साउथ का जो एरिया है, वो क्या होता है, यहाँ पे सन की डायरेक्ट रेज आती हैं, तो यहाँ पे जो टेम्परेचर होता है कंपेरेटिवली हाई होता है, ठीक है. साथ ही साथ क्योंकि यहाँ पे इवेपोरेशन रेट भी ज्यादा होता है, तो यहाँ पे बारिश भी अच्छी खासी होती है. तो रबड़ भी क्या है, एक इक्वेटोरियल जो है और कुछ स्पेशल कंडीशन में ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल एरियाज में भी इसका प्रोडक्शन होता है. इसको जो है मॉइस्ट और ह्यूमिड क्लाइमेट चाहिए, प्लस रेनफॉल बहुत ज्यादा चाहिए, 200 सेंटीमीटर से ज्यादा. जैसे नॉर्थ ईस्टर्न कंट्रीज है, वेस्टर्न नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है हमारे, वेस्टर्न घाट्स है, कोस्टल एरियाज, वहां पे क्या है इनकी खेती अच्छी होती है, क्योंकि वहां पे टेम्परेचर भी हाई होता है साथ ही साथ रेनफॉल भी प्रॉपर होता है, ठीक है. टेम्परेचर की बात करें तो +25 डिग्री सेल्सियस, मीन 25 डिग्री सेल्सियस से ऊपर चाहिए. रबड़ क्योंकि एक नॉन इंडस्ट्रियल नॉन फूड क्रॉप है, तो ये इंडस्ट्रीज में इसकी बहुत ज्यादा डिमांड है अलग अलग पर्पसेस के लिए, ठीक है. तो इसको एक इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल मटेरियल के रूप में माना जाता है. अगर मेजर एरियाज की बात करें तो केरला, तमिलनाडु, कर्नाटका, अंडमान निकोबार आइलैंड और गारो हिल्स ऑफ मेघालय. देखो ये वो सब एरियाज हैं जहां पे काफी ज्यादा बारिश होती है, ठीक है. इंडिया की ये सबसे ज्यादा बारिश होने वाली कुछ एरियाज हैं, ठीक है. और यहाँ पे जो है इसकी खेती होती है क्योंकि ये हॉट भी है, साथ ही साथ यहाँ पे बारिश भी अच्छी खासी होती है. इंडिया की अगर बात करें तो फोर्थ रैंक पे है रबर प्रोडक्शन में हम लोग, ठीक है. और ज्यादातर कौन कौन से सेक्टर्स में इसका यूज किया जाता है, जैसे टायर एंड ट्यूब्स जो बनाए जाते हैं साइकिल के, ठीक है. साइकिल के टायर एंड ट्यूब्स किससे बनते हैं? रबड़ से ही बनते हैं. कैमल कैमल के पीछे जो लगाया जाता है, बहुत सारे सीट्स आपके बनाए जाते हैं, फुटवेयर्स बनाए जाते हैं, गाड़ी की सीट्स बनाई जाती हैं, ठीक है. बेल्ट बनाए जाते हैं, फोम्स बनाया जाता है, लेटेक्स और भी बहुत सारे ऑटोमोबाइल के पार्ट्स, ऑटो स्पेयर्स, ठीक है. टायर्स, ट्यूब्स, ऑटोमोबाइल के ट्रक्स हो गए, कार हो गया, इन सब के जो टायर्स होते हैं, एरोप्लेन के जो टायर्स होते हैं, वो सब रबड़ से ही तो बनते हैं, ठीक है. तो इन सब में यहाँ इंडस्ट्रियल, ये बहुत बड़ा एक इम्पोर्टेंट इंडस्ट्रियल क्रॉप है, ओके. इसके बाद हम बात करेंगे फाइबर क्रॉप के बारे में. फाइबर क्रॉप क्या होता है? फाइबर मीन्स रेशे वाले क्रॉप्स, ठीक है. रेशेदार क्रॉप्स कहते हैं, जैसे कॉटन, जूट, कपास, सिल्क, हाँ सिल्क, हेम्प, ये सब जो है कॉपर सॉरी फाइबर क्रॉप्स है, ठीक है. रेशेदार क्रॉप्स होते हैं. देखो कॉटन, जूट और हेम्प, एक हेम्प भी होता है, ये सब सॉइल से होते हैं, हेम्प. वेरा सिल्क कहाँ से होता है? ये तीनों तो सॉइल से होते हैं, कॉटन, जूट एंड हेम्प. सिल्क कहाँ से होता है? सिल्क कहाँ से प्रोड्यूस होता है? सिल्क एक इंसेक्ट से प्रोड्यूस होता है, कोकून होता है, ठीक है. एक स्पेशल सिल्क वॉर्म होता है, सिल्क वॉर्म के कोकून से इसको प्रोड्यूस किया जाता है. इसको पहले खिलाया जाता है ग्रीन लीफ, और उससे फिर मलबरी सिल्क आपने सुना होगा, वो उससे किया जाता है, निकाला जाता है सेरिकल्चर के थ्रू. उस पूरे प्रोसेस को क्या कहते हैं? सेरिकल्चर. सेरिकल्चर इज द प्रोसेस जिससे सिल्क प्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है. तो इन सब के बारे में वन बाय वन हम अभी डिस्कस करेंगे. सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कॉटन के बारे में. कॉटन को हिंदी में क्या कहते हैं? कैन एनीवन टेल मी? सूती सर सूती। रेशा, हाँ सूती, ठीक है. कॉटन की जो है खेती होती है मोस्टली ब्लैक सॉइल में, इसकी खेती की जाती है और कॉटन प्लांट से ये निकलता है, ठीक है.
ये व्हाइट कलर के इसके फ्लावर्स होते हैं और काफी रेशेदार फ्लावर्स होते हैं, और उसको कलेक्ट करके फिर उससे बनाया जाता है। ये टेक्सटाइल इंडस्ट्री में सबसे ज्यादा सूती कपड़े, क्योंकि ये बहुत लाइट होते हैं, प्लस ये जो है एयर इससे आसानी से पास होता है, प्लस क्विक ड्राई हो जाते हैं, इसीलिए ये इंडिया क्योंकि एक ट्रॉपिकल कंट्री, तो इस यहाँ पे बहुत ज्यादा डिमांड है कॉटन क्लोथ्स की। ठीक है, तो कॉटन जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रॉ मटेरियल है। इंडिया की अगर हम बात करें तो सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हम लोग हैं कॉटन के। फर्स्ट पे कौन है? ऑफ कोर्स चाइना। फर्स्ट पे चाइना है और सेकंड पे हम है कॉटन प्रोडक्शन में। जैसा कि मैंने बताया, इसको ब्लैक सॉइल की रिक्वायरमेंट होती है। महाराष्ट्र, गुजरात, ये सब एरियाज है, डेक्कन प्लेटू के कुछ एरियाज हैं जहाँ पे ब्लैक सॉइल है और वहां पे इसकी खेती होती है। इट रिक्वायर्स हाई टेम्परेचर और लाइट रेनफॉल, मतलब टेम्परेचर हाई हाई होना चाहिए और रेनफॉल बहुत मीडियम या फिर कम होना चाहिए। ठीक है, और इसको 210 डेज की फ्रॉस्ट फ्री, मतलब ठंड नहीं हो, ठीक है, 210 डेज इसको अच्छा सनलाइट चाहिए। तो ऐसे टाइम पे मीन्स इसको कभी भी ठंड के बाद इसका प्रोडक्शन चालू किया जाता है, मीन्स इसको प्लांटेशन चालू किया जाता है। ठीक है, बात करें तो इट इज अ खरीफ क्रॉप और इसको 6 से 8 मंथ्स लगते हैं मैच्योर होने में, 6 to 8 मंथ्स। मेजर कॉटन प्रोड्यूसिंग स्टेट्स की हम बात करें, अगर स्टेट्स की अगर हम बात करें तो वी हैव महाराष्ट्र जहां पे सबसे ज्यादा ब्लैक सॉइल पाया जाता है, गुजरात, एमपी, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, पंजाब, हरियाणा एंड यूपी। ठीक है, सेकेंड इम्पॉर्टेंट टेक्सटाइल, ये भी एक टेक्सटाइल क्रॉप है, मीन्स टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज में इसकी बहुत ज्यादा डिमांड है, दैट इज जूट, जिसको कपास कहते हैं हिंदी में। ठीक है, इसको गोल्डन फाइबर भी कहा जाता है। गोल्डन फाइबर क्यों कहा जाता है? बिकॉज इट इज वेरी स्ट्रांग, और जूट जो है यहाँ पे वेल ड्रेन फर्टाइल सॉइल चाहिए होता है, फ्लड प्लेन, मीन्स वैसे एरियाज जहाँ पे पानी की इसको बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट होती है। ठीक है, और जहाँ पे सॉइल जो है हमेशा नए, जैसे गंगा रिवर के जो बैंक्स हैं वहां पे हमेशा नए सॉइल्स आते हैं, माउंटेन से नए सॉइल्स हर साल आते रहते हैं फ्लड के कारण, तो उन सब एरियाज में जो है यहाँ पे इसकी बहुत अच्छी खेती होता है। प्लस हाई टेम्परेचर चाहिए होता है इसे, हाई टेम्परेचर, इनफ वाटर, इसको पानी में डाल के फुलाया जाता है पहले। ठीक है, इसको पानी में सोक किया जाता है ताकि ये अच्छे से ग्रो कर सके। एरियाज की अगर हम बात करें तो वेस्ट बंगाल जो है वो सबसे नंबर वन पे आता है, देन वी हैव बिहार, इन सारे जगहों पे, असम, उड़ीसा, इन सब जगह पे इनकी अच्छी खेती की जाती है। ठीक है, अलग अलग चीजें जैसे कि बैग्स, मैट्स, रोप्स, कारपेट, यार्न्स, इन सब से इसका प्रोडक्शन किया जाता है। बट ड्यू टू इट्स हाई कॉस्ट, क्योंकि इसको प्रोडक्शन में काफी ज्यादा हाई कॉस्ट होता है, प्लस इसके सब्सटीट्यूट्स बहुत सारे मार्केट्स में अवेलेबल है जैसे कि प्लास्टिक, जिसके कारण इसकी डिमांड अब धीरे धीरे घटती चली जा रही है। ठीक है, सिंथेटिक फाइबर्स ने इसकी जगह ले ली है, लेकिन अभी भी जूट जो है डिमांड में लोकल लेवल पे बहुत ज्यादा यूज किया जाता है। सो दिस वाज ऑल अबाउट द मेजर क्रॉप्स, जो सारे मेजर क्रॉप्स थे कौन कौन से? फूड क्रॉप्स, डाटा, ग्रेन्स, इसमें हमने किसके किसके बारे में पढ़ा? हमने पढ़ा राइस के बारे में, हमने पढ़ा वीट के बारे में, हमने पढ़ा मिलेट्स के बारे में जिसमें रागी, ज्वार, बाजरा, देन वी टॉक्ड अबाउट पल्सेस। ठीक है, राइस, वीट, हाँ, एंड मेज, ये हमने पढ़ा, ये सब ग्रेन क्रॉप्स है। फिर हमने पढ़ा फूड क्रॉप्स दैट आर नॉट ग्रेन्स, इसमें हमने क्या क्या पढ़ा? कैन एनी वन टेल? फूड क्रॉप्स दैट आर नॉट ग्रेन्स, यस, एनीवन? इसमें हमने पढ़ा शुगर केन, इसमें हमने पढ़ा टी, कॉफी, ऑयल सीड्स। ठीक है, फिर हमने पढ़ा किसके बारे में? हॉर्टिकल्चर।
हॉर्टिकल्चर के बारे में पढ़ा, डिफरेंट फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के बारे में, देन वी टॉक्ड अबाउट नॉन फूड क्रॉप्स में हमने क्या क्या पढ़ा, रबड़ एक इम्पॉर्टेंट इंडस्ट्रियल रिक्वायरमेंट है ये रबड़, देन वी टॉक्ड अबाउट कॉटन जूट, कॉटन और जूट क्या है, एक फाइबर क्रॉप है और रबड़ इज अ वेरी इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल क्रॉप, ये दोनों एक इम्पॉर्टेंट टेक्सटाइल क्रॉप है। टेक्सटाइल मतलब क्या होता है, कपड़े का जो उद्योग होता है उसको हम कहते हैं टेक्सटाइल, ठीक है, और ये एक इंडस्ट्रियल क्रॉप है। बहुत सारे इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट्स रबड़ की मदद से बनाए जाते हैं या फिर बहुत सारे इक्विपमेंट्स में रबड़ का इस्तेमाल किया जाता है। तो दिस इज व्हाट वी हैव लर्न्ड इन द मेजर क्रॉप्स। इन द नेक्स्ट क्लास वी विल टॉक अबाउट टेक्नोलॉजिकल रिफॉर्म्स जो कि इंडस्ट्रीज में, नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, वी विल टॉक अबाउट टेक्नोलॉजिकल एंड इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स, मीन्स कैसे जो टेक्नोलॉजी की मदद से क्रॉप्स में या फिर इरिगेशन में, प्लांटेशन में, एग्रीकल्चर में क्या क्या चेंजेस आए हैं। टेक्नोलॉजिकल एंड इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स, फिर हम पढ़ेंगे कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ एग्रीकल्चर टू नेशनल इनकम, कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ एग्रीकल्चर इन नेशनल इनकम या फिर इकोनॉमी, नेशनल इनकम, एम्प्लॉयमेंट एंड आउटपुट, इसके बारे में पढ़ेंगे। देन वी विल टॉक अबाउट फूड सिक्योरिटी कि कैसे जो है फूड सिक्योरिटी देश में, क्योंकि हमारी कंट्री एक बहुत ही बड़ी कंट्री है, बहुत ज्यादा 135 मिलियन का पॉपुलेशन है, एंड देन इम्पैक्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन ऑन एग्रीकल्चर। तो दीज आर द टॉपिक्स विच वी आर गोइंग टू डिस्कस इन द नेक्स्ट क्लास। आज हमने क्या क्या पढ़ा वो हमने देखा। सो एनी क्वेश्चंस इफ यू हैव यू मे आस्क, वी हैव सम फ्यू मिनट्स लेफ्ट, वी कैन टेक सम क्वेश्चंस देयर, एनीवन एनी डाउट्स। नो सर, क्लियर है। चलो तो थैंक यू फॉर अटेंडिंग द क्लास, सी यू इन द नेक्स्ट क्लास, बाय बाय एंड हैप्पी न्यू ईयर। नमस्ते, हैप्पी न्यू ईयर। हैप्पी न्यू ईयर आपको भी। सेम टू यू सर।